हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल हेल्थ टिप्स बाय डॉक्टर नीलेश पर। आज के वीडियो में हम बच्चों के सर्दी, बुखार और खांसी के इलाज के बारे में जानेंगे। यदि आपके घर में 1 साल से 8 साल तक के बच्चे हैं और उनको सर्दी, खांसी, बुखार हो रहा हो और कुछ दवाइयों का इस्तेमाल करने के बाद भी आराम ना मिल रहा हो, तो ऐसे स्थिति में आप कुछ दवाइयों का इस्तेमाल करके बच्चों में जल्द से जल्द आराम दे सकते हैं। तो उनमें से सबसे पहला है कालपाल 120 सिरप। यह गैलेक्सो फार्मा द्वारा बनाया गया है। यह पैरासीटामॉल 120 मिलीग्राम का सिरप है। इसको बच्चों में 1 साल से 8 साल तक के बच्चों में 2.5 ml से 5 ml तक सुबह, दोपहर, शाम तीनों टाइम में दिया जाता है। और दूसरा है मेगा सीवी सिरप। मेगा सीवी सिरप एरिस्टो फार्मा द्वारा बनाया गया है। इसके कंटेन में एमॉक्सिसिलिन एंड पोटेशियम कैल्विनेट सस्पेंशन मिला होता है। एमॉक्सिसिलिन 200 मिलीग्राम और कैल्वेनिक एसिड 28.5 मिलीग्राम में होता है। यह एक मल्टी ड्रग अर्थात यह एक एंटीबायोटिक ड्रग है और इसका उपयोग मल्टी ड्रग के रूप में किया जाता है, जैसे नाक, कान, गले के संक्रमण और फेफड़े के संक्रमण में इसका उपयोग किया जाता है। और इसका उपयोग 2.5 ml से 5 ml तक सुबह शाम 2 टाइम में इसका उपयोग किया जाता है। और तीसरा है मैकबेरी जूनियर सिरप। यह मैक्लियाड फार्मा द्वारा बनाया गया है। इसमें लियोसाल्बुटामॉल सल्फेट, एम्ब्रॉक्सल हाइड्रोक्लोराइड और गुएफेंसिन मिला होता है। इसका उपयोग खांसी के इलाज में किया जाता है। आप इसका प्रयोग बच्चों में 2.5 ml से 5 ml तक सुबह, दोपहर, शाम तीनों टाइम में दे सकते हैं। और इन तीनों सिरप का उपयोग आप लगातार 5 से 7 दिन तक उपयोग कर सकते हैं, जिससे बच्चों में सर्दी, बुखार, खांसी की समस्या लगभग समाप्त हो जाती है। मार्केट में ये सिरप अन्य नाम से भी उपलब्ध होते हैं। आपको जो भी सिरप आसानी से उपलब्ध हो जाए, आप उसे ले सकते हैं। और इन दवाइयों में कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं, जैसे बच्चों में ज़्यादा नींद आना, उल्टी, दस्त। परंतु ऐसी समस्याओं में आपको घबराना नहीं है। वह दवा के इलाज के साथ साथ स्वतः ही आराम मिल जाता है। अगर समस्या गंभीर हो जाए तो आप डॉक्टर से तुरंत संपर्क करें। और किसी भी दवाइयों का इस्तेमाल करने से पहले आप डॉक्टर से सलाह अवश्य ले लें। और वीडियो में जानकारी आपको अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।